हेलो दोस्तों, तो आज हम बात करेंगे हे मॉन्स्टर की प्रॉब्लम के बारे में, जो स्टार्ट बटन नीचे लिखा नहीं आता दोस्तों। ठीक है दोस्तों, इधर। तो दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों कि आप जैसे कि देख सकते हैं, मैंने हे मॉन्स्टर खोल रखा था, आपको प्रॉब्लम दिखाई क्या होती है। तो दोस्तों पहले मैं आपको ये सारी क्लियर करनी पड़ेगी, आपकी बैकग्राउंड में जो भी चल रहा है। उसके बाद दोस्तों आपको सीधे सेटिंग में जाना है। उसके बाद दोस्तों ऐप मैनेजमेंट खोल लीजिए, इंस्टॉल्ड ऐप्स में जाइए। तो दोस्तों नीचे चले जाइए एच पे, हे मॉन्स्टर पार्क। दोस्तों तो हे मॉन्स्टर पार्क इधर रहा, आप इसको दबा दीजिए। तो दोस्तों जैसे ही खुलेगा ये, पहले आपको फर्स्ट ये दबाना है बटन, तो क्लियर कैच कर देंगे दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, हमने जैसे देख सकते हैं क्लियर कैच कर दिया है। तो दोस्तों अब क्लियर डाटा कर दबाना है। तो दोस्तों क्लियर डाटा हो चुका है। तो दोस्तों अब हे मॉन्स्टर खोल लेंगे हम दोबारा से। तो दोस्तों लोडिंग में थोड़ा टाइम लेगा, कुछ देर बाद शुरू हो जाएगा अपने आप। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं लोडिंग हो रही है। तो दोस्तों देख सकते हैं ये दोबारा से रन होगा, जैसे आपको जैसे जानते शुरू में होता है, कुछ ऐसे ही होता है दोस्तों। तो दोस्तों अब आपको हो चुका है दोस्तों, आपका सर्वर पहले से आ जाएगा क्योंकि आप रह चुके अगर इस गेम के प्लेयर। तो दोस्तों मेरा सर्वर आ चुका है, जिसमें पहले भी गेम खेल चुका है। तो दोस्तों अब 2 मिनट में दोस्तों स्टार्ट हो जाएगा ये गेम। तो दोस्तों ये गेम सही हो चुका है, मेरी आईडी दोबारा वापस आ चुकी है दोस्तों। ये 5 जितने भी पोकेमॉन हैं और भी है दोस्तों पीसी, मैं आपको इसके अगली वीडियो में दिखाऊंगा। तो दोस्तों यही तरीका है, अगर कभी भी आपका ऐसा हो तो आप कर सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि नई वीडियो आप तक मेरी वीडियो पहुंच जाए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।